हे दीदी चालो आम्ही आलो हा नको राहू आलो मी घरी जा सो हेलो गाइस, वेलकम बैक टू माय नेक्स्ट ब्लॉग। तो आजकल ब्लॉग हम डेली की तरह इवनिंग में स्टार्ट कर रहे हैं पल्सर NS200 पे। तो अभी हम जा रहे हैं, इसका पीछे वाला जो टायर है वो चेंज करवाना है हमें। तो पवन नगर में हमने पूछा था टायर इसका सीएट का, तो 3500 रुपीज़ बोल रहे थे। अभी जाएंगे अपना R15 का टायर जहाँ पे चेंज करवाना गया था रॉयल्स टायर में। तो वहाँ वहीं पे पूछेंगे हम क्या ये कॉस्ट में जाता है ये टायर। और पवन नगर वाला सजेशन कुछ और ही दे रहा था भाई, जो 130 mm का टायर लगता है वहाँ पे 140 का बिठाने को बोल रहा था वो। तो ये गलत है भाई, ज़्यादा ब्रॉड डायल का जो है उसका स्पीड भी कम हो जाएगा और माइलेज जो है माइलेज घट जाएगा उसका। तो ऐसा कभी मत करना का, ये जो परफेक्ट साइज़ है अपने बाइक का टायर की वही बिठाना है हमें। तो टायर भी बहुत ही ज़्यादा ख़राब है, तो हम आहिस्ता आहिस्ता जाएंगे। बहुत ही स्मूथ चल रही है बाइक, अच्छी कंडीशन में है। अपने R15 से अच्छा पिकअप है गाइस इसको। स्टॉप किट क्या निकालती है वो भी बताने। और इसका सीसी भी ज़्यादा है, अपना R15 जो है 200 सीसी है और अपना जो है ये 155 सीसी का बाइक है R15। तो इसका पिकअप तो अच्छा है, अपने बाइक का भी अच्छा है, इसका बुरा तो नहीं। पर थोड़ा पिकअप जो है वो लेट लेते हैं, उसका स्पीड बाद में पकड़ता है। तो ये वाला बाइक जो है वो जगह पे पिकअप लेता है, चाहे गाड़ी उठती है। यहाँ तो सट्टे बच्चे का रिएक्शन देखा था गाइस, बहुत ही खतरनाक वाला। इसका जो हैंडलिंग है बहुत ही सही है गाइस, क्या बताऊँ यार। खाली रोड मिल जाता तो इसको भी भगाता मैं, क्या बताऊँ। पर अभी सिटी के अंदर चल रहा हूँ तो भगा नहीं पाऊँगा यार। यहाँ पे लगा हुआ है सिग्नल। साउंड सुनो यार, बहुत ही सही वाला साउंड है। साउंड बहुत ही सही है यार, अपने R15 से अच्छा। तो गाइस अपने कैमरे में चार्ज भी कम है अभी, क्या पता कितना वीडियो आता है, देखेंगे। अभी जा रहे ठक्कर बाज़ार रॉयल्स टायर में। यहाँ पे तो बहुत ही बड़ा सिग्नल लगता है भाई साहब, क्या बताए। तो भाई ने बोला है कि गाड़ी स्कीट हो रही है, पीछे वाला टायर ख़राब है इसकी वजह से। तो हम ज़्यादा लेन नहीं मारेंगे इसके ऊपर, आहिस्ता आहिस्ता निकलेंगे, यानी स्ट्रेट ही जाएंगे, ट्रैफिक में गाड़ी घुमाएंगे नहीं।
ये मुला देखो गाइस, इमरजेंसी पेशेंट है और रोड भी ख़राब है, तो वो भी आराम से जा रहा है। क्या यार, सिटी के अंदर तो रोड अच्छा होना चाहिए। तो लेन मारने में मुझे भी डर लग रहा है इस बाइक पे गाइस, अपनी बाइक पे जो हार्ड वेट है इसके ऊपर नहीं, कि बहुत ही कम चलाई हुआ है मैंने NS गाड़ी, बहुत ही कम है, 2-3 बार चलाई होंगी। ज़्यादा परफेक्टली हाँ, जब तक नहीं बैठता तब तक स्लो ही राइड करना पड़ेगा अपने को इस बाइक में। तो एम्बुलेंस निकल जाने दो भाई साहब। यार गाड़ी थोड़ी बबलिंग कर रही है, लगता है टेयरिंग फोन का काम निकला हुआ है इसका। तो भाई साहब यहाँ पे भी लगा हुआ है सिग्नल। तो ऑलमोस्ट अभी हम पहुँच गए रॉयल टायर में। तो अभी देखेंगे क्या ये रेट मिलता है अपने को। हम तो डिस्काउंट मांगेंगे। तो चलो भाई साहब आ गए हम। कैसे हो? एकदम बढ़िया। टायर होना था पीछे वाला 130 70 17 नहीं 130 ही डालने का। 130 ही है, कन्वर्ट डिजाइन में। अच्छा, ग्रिप क्या? हाँ, और दूसरी ग्रिप भी दिखा देना। और ये सब है। माझे सेम हा टाकलेला आहे। हां, चांगला आहे हाईट आहे। अपोलो में है अपोलो में एक ये डिजाइन और एक ऐसी डिजाइन आती है। और दूसरी कंपनी है दूसरी TVS, राल्को, मिचलिन, राल्को। MRF। अच्छा, राल्को का कौन से ये क्या है क्या? राल्को का है ना वो ग्रिप में। वो ये क्या है ना, ये ग्रिप अच्छी उससे फिर। ये राल्को का है, ये वाला राल्को है। ये अपोलो ये भी है। हाँ हाँ, ये क्या रेट था? अपने लिए बराबर बोले। ये 140 में और इसमें क्या फ़र्क है फिर? तो रेट में बोल रहा मैं, टायर में नहीं, रेट में बोल रहा। ज़्यादा हो जाएगा ना 3000 होगा। हम इसका भी 3500 ही बोल दिए। ऐसा थोड़ी ना होता। तो है 3500 नहीं बताया। और ये राल्को का क्या रेट था? ये उधर वाला, इधर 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 वाला। हाँ ये 2800। अच्छा। लाइक ज़्यादा इसमें हाँ हाँ, इसका बराबर बोलो लो। फिक्स कम ही बोला तेरे को उसमें। डबल लाइट अब क्या हो लाइट करके ही दिया ना तेरे को पहले ही, उसमें तो अभी इसमें क्या फिर इसका 3500 बोलो कि कम करो। नहीं ना, पर वो तो 140 ही 130 बहुत फ़र्क है ना, 130 और 140। ही है बंसी ना जाए। हाँ, याची ग्रिप चांगली आहे ना? याची ग्रिप चांगली आहे. चांगली आहे, म्हणजे विकले काय प्रॉब्लेम नाही आले.
₹2700 फाइनल कर लो और डाल दो अभी 2700। तो गाइस अभी फाइनली हमें मिल चुका है ये टायर। अपोलो अपना R15 में डलवाया था वही, पर इसका साइज़ जो है 130 है, अपना 140 था। वैसे और आएंगे गाड़ियाँ, इसका भी आगे वाला टायर। रहता कस्टमर सर तेरे को कब बुलाने का है बस फोन रहता है। अच्छा, रहता तो फ्री रहता कि मैं 5 बजे के बाद फ्री रहता हूँ। हाँ। नहीं लड़के लड़के आते हैं ना तो उनका ग्रुप ज़्यादा बड़ा रहता हाँ। है। तेरा नंबर दे दो। मैंने कल भी एक को दिखाया, हाँ। कल मैंने एक को ग्रुप पे कल ही दिखा रहा था, हाँ। उसको वही बोल रहा था, मैंने तो देखा ही देखा, तो देखा अच्छा लग रहा था भैया सर। हाँ। तेरा नंबर दे दो। 9049965592 ये वाला। ये रहा रॉयल्स टायर। तो इनका नंबर भी है यहाँ पे। तो बहुत ही अच्छा रेट मिल जाता है गाइस, यहाँ पे होलसेल रेट है। रेट रहेगा गाइस, क्वांटिटी लो या वन पीस लो, रेट सेम ही रहेगा। तो आप आ जाना गाइस, नासिक रॉयल्स टायर ठक्कर बाजार न्यू CBS के सामने। तो फ्री टायर चेंज हो जाएगा यहाँ पे, टायर यहाँ से ख़रीदा तो चलो अभी चेंज करवा रहे हैं अपने NS 200 का टायर। तो चेक कर सकते हो गाइस। ये वाला टायर लिया है गाइस, ओपोलो। चेक कर तो ये रही अपनी बाइक, और टायर की ग्रिप भी बहुत ही बढ़िया है गाइस। सबसे सही हमारे से भी अच्छा है गाइस ये वाला टायर। ओपोलो का ग्रिप जो है ना बहुत ही सही वाली यार, कभी भी बाइक स्किड होंगी ही नहीं। ये हमारे में जो ग्रिप आती है बहुत ही कम आती है। चेक कर, अब 2700 में हमें मिल गया है ये वाला टायर। चलो आए सेट, मिलेंगे। तो चलो अभी यहाँ पे हमारा टायर फिट हो चुका है पीछे वाला, तो अभी निकलेंगे यहाँ से हम फुल पावर। तो यू टर्न मार के जाना पड़ेगा यार हमें यहाँ से, क्योंकि नज़दीक है यू टर्न। यहाँ से जाना यू टर्न ऐसे। तो बहुत ही सही हैंडलिंग है गाइस, क्या अपने बाइक को झुक के चलाना पड़ता है यार। अभी थोड़ा इस पर भी हाथ बैठ गया है तो इसका साउंड है ना गाइस, बहुत ही सही साउंड है यार। इसका एक्सीलेटर जो है वो भी बहुत ही फ्री है।
तो हमें जाना था अपने दोस्त के पास में गंगापुर रोड। तो ऊपर ये बाइक का टायर डलवाना था, तो गए थे हम टक्कर बाज़ार में टायर डलवाने। तो अभी जाएंगे ये वाली बाइक लगाएंगे वहाँ पे, उसके बाद में जाएंगे हम गंगापुर रोड दोस्त को मिलने के लिए। चाइस अरे यार ये लड़की की बीच में घूम रही है यार, फ़ोन पे बातें कर रही है, सिग्नल छूट गया और बीच में आ रही यार। क्या समझते यार अपने आप को पापा की परिया। चार्ज भी कम है अपने पास में, क्या करेंगे भाई। रात को चार्ज को रखा ही नहीं था अपना कैमरा जो था, उसकी वजह से। बहुत ही सही कंफर्टेबल है यार, बहुत ही सही लगता है लॉन्ग रूट के लिए तो बहुत ही खतरनाक। बाइक चला रहा वैसा लगी नहीं रहा मुझे अपने R15 चला कर, तो ये थोड़ा अलग ही ये हो रहा, बाइक चलाना अलग ही फील आ रहा है यार। एकदम सीधा बैठ के अपनी बाइक जो झुक कर चलानी पड़ती थोड़ा, उसका हैंडलिंग जो वो नीचे है उसकी वजह से, तो ये वाली सही है। TVS राइडर यार NS 200 ही है। ये कितना सफल राइडर, ये देखो देखो क्या ही चला रहा है यार, ये क्या चला रहा है। ये देखिए आप। तो फाइनल अभी हम पहुंच चुके हैं, तो ये वाला ब्लॉग हम यही स्टॉप करते हैं। ये वाला ब्लॉग अगर पसंद आया होगा आप लोगों को गाइस, तो लाइक शेयर कमेंट करना और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करना। तो बाय, टेक केयर, थैंक यू फॉर वॉचिंग, आई लव यू ऑल गाइस।